जय राम जी की सब भैया और आ गए एक नई वीडियो में। तो आज बदल रहे थे हम हमारे ट्रैक्टर के फिल्टर कार को ऑयल हुआ तो ख़राब, सो हम डाल रहे थे नया ऑयल। और जे एक फिल्टर को ऑयल है तो सो हमने कैन में डाल दिया। तो और जो एक महिंद्रा को ना फिल्टर है, बाकी जगह हम लगे हैं जो बारो फिल्टर, और एक और है वो छूटो बारो फिल्टर ले जो बारो। तो जो भी लगे वो का डीजल फिल्टर जी लगते हैं हमारे अर्जुन महिंद्रा है 45, और एक जो लगे वो 2 लगते हैं डीजल फिल्टर। और हटाने ती तरह के तई से सुपला दो तो बाम है। जय राम जी की सब भैया और लाइक सब